आपके पास पोको C71 है, 61 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप वॉइस शटर की प्रॉब्लम कैसे फ़िक्स कर सकते हैं। जैसे कि आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो नॉर्मल हो रही है, लेकिन अगर आपके फ़ोन में कुछ इस टाइप से वॉइस शटर ऑन है और जब आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो जैसे कि देख सकते हैं कुछ इस टाइप से ये आता है ना, चीज़, देख सकते हैं फ़ोटो क्लिक हो गया, चीज़। तो ये चीज़ का जो ऑप्शन है ये आप बोलोगे तो ये फ़ोटो क्लिक कर देगा आपकी, और इसको बंद कर देंगे। अब यहाँ पे टच करने पे फ़ोटो क्लिक हो रही है। तो ये अंतर होता है वॉइस शटर और टच का। तो आपको इन दोनों में से जो समझ में आ रहा है उस तरीके से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।